Good morning, students of class 4. Students, I'm sure all of you are happy and healthy. Students, please take out your English grammar book as I'll be continuing with Unit 17, Degrees of Comparison. Students, please take out your English grammar book and turn to page number 67 as I'll be continuing with Unit 17, Degrees of Comparison. Students, in my last video, I had explained the three rules for forming the comparative and superlative degree of comparison. Total, we have done five rules, but in the last video, I had explained the three rules. One rule is not given in the book, and I am going to revise all the five rules before I start with the sixth rule. Now, the first rule says, children, that most words add ER and EST to form the comparative and superlative degrees. Beta, we all know there are three degrees of comparison. That is the positive degree we use when we just need to describe a noun or when we want to show that two things are equal. The second is the comparative degree. We use the comparative degree when we want to compare two persons or things. And comparative degree is generally followed by the word then. Then the third degree is the superlative degree, which is the highest degree. And we use this degree when there is a comparison in more than two persons or things. And remember, children, ki superlative degree ke pehle hamesha the aata hai. And positive degree ke pehle hamesha a, n, very, and as, after, and before the adjective. Ab beta, jo positive degree ke words hain, unse hi comparative and superlative degrees form hoti hai. Beta, the rule first kehta hai ki generally to form the comparative degree, we add er to the positive degree. To comparative ban jayegi. And then to form the superlative degree, we add est at the end to form the superlative degree. For example, let's take the word fast. So fast ka faster and faster. Fast mein humne er add kiya, to faster comparative degree ban gayi. Est add kiya, to fastest superlative degree ban gayi. Now the second rule is words ending in e add r and st only. Beta, wo positive degree ke adjectives जिनकी स्पेलिंग के लास्ट में ई आता है उनकी कंपैरेटिव डिग्री फॉर्म करने के लिए हमको सिर्फ उसमें आर ऐड करना है एंड में, एंड सुपरलेटिव डिग्री फॉर्म करने के लिए हमको सिर्फ उसमें लास्ट में एंड में एस टी ऐड करना है. लेट्स टेक द एग्जांपल ऑफ द एडजेक्टिव वाइट, डब्ल्यू एच आई टी ई, वाइट. वाइट जो कलर है, वाइट अगर हमको कंपेरेटिव डिग्री फॉर्म करनी है तो हम उसमें सिर्फ आर लगाएंगे. क्यों लगाएंगे? बिकॉज वाइट के एंड में हमेशा लास्ट में ई आता है, तो हमको सिर्फ आर ऐड करना है. सुपरलेटिव डिग्री फॉर्म करने के लिए उसमें हमको सिर्फ एस टी ऐड करना है. तो क्या हो जाएगा? वाइट पॉजिटिव डिग्री, कंपेरेटिव डिग्री वाइटर, एंड सुपरलेटिव डिग्री वाइटेस्ट. नाउ द थर्ड रूल सेज दैट वर्ड्स एंडिंग इन कॉन्सोनेंट प्लस वाई रिप्लेस वाई एंड ऐड आई आर एंड आई एस टी. अब बेटा, वो एडजेक्टिव्स जिनके लास्ट में y है और y के पहले अगर कॉन्सोनेंट है ना. फॉर एग्जाम्पल, लेट्स टेक द वर्ड इजी. इजी के लास्ट में y है और y से पहले क्या है? s है. तो इसकी कंपेरेटिव डिग्री फॉर्म करने के लिए हमको y को रिमूव करके i r करना है, एंड सुपरलेटिव डिग्री फॉर्म करने के लिए y को रिमूव करके i s t ऐड करना है. ये हमारा रूल नंबर थर्ड है ना, कि वो एडजेक्टिव जिनके लास्ट में वाई आता है और वाई के पहले अगर कोई भी कॉन्सोनेंट है तो वाई को हम किससे रिप्लेस करेंगे कंपेरेटिव डिग्री फॉर्म करने के लिए? आई आर से. एंड सुपरलेटिव डिग्री फॉर्म करने के लिए वाई को रिप्लेस करेंगे आई एस टी से, है ना. ये था रूल नंबर थ्री. एंड रूल नंबर फोर जो है वो that is not given in the book, that will be doing in the senior classes, but I feel आपको पता होना चाहिए. उसमें words ending in vowel plus y, word जिनके
लास्ट में वावल है और बेटा वर्ड्स जिनके एंड में वावल है और प्लस वाई है. लेट्स टेक द वर्ड गे. गे मीन्स हैप्पी. अब आप देखोगे गे की जो स्पेलिंग है इसके लास्ट में वाई है, लेकिन वाई से पहले अगर ए है तो इसकी कंपेरेटिव डिग्री फॉर्म करने के लिए हम क्या करेंगे, इसमें बस हमको ईआर ऐड करना है. और सुपरलेटिव डिग्री फॉर्म करने के लिए इसमें हमको बस ईएसटी ऐड करना है. दिस इज द फोर्थ रूल, है ना. एंड ये रूल आपकी बुक में नहीं दिया है, बट आई फील कि आपको पता होना चाहिए कि कोई भी एडजेक्टिव जिसके लास्ट में वाई है और वाई के पहले अगर वॉवल आ रहा है ना, जैसे ए वॉवल है ना. आई टेक द नेक्स्ट एग्जांपल ग्रे. ग्रे की स्पेलिंग में भी लास्ट में वाई है और वाई के पहले ई है और ई क्या है, वॉवल है. तो ग्रे की जो कंपेरेटिव डिग्री वो क्या हो जाएगी, ग्रे है. और सुपरलेटिव डिग्री ग्रे एस ई एस टी ऐड करना है ना. सो जहां पे वाई के पहले एडजेक्टिव में अगर वावल है तो वहां पे कंपेरेटिव डिग्री फॉर्म करने के लिए हम ई आर ऐड करेंगे एंड सुपरलेटिव डिग्री फॉर्म करने के लिए ई एस टी. वेयर एस जहां पे वाई के पहले अगर कॉन्सोनेंट है तो वहां पे वाई को रिमूव करके हम आई आर ऐड करेंगे टू फॉर्म द कंपेरेटिव डिग्री. एंड जहां सुपरलेटिव डिग्री फॉर्म करने के लिए वाई को रिमूव करके आई एस टी ऐड करेंगे. फाइन. देन द फिफ्थ रूल वॉज कि जो स्मॉल स्पेलिंग वाले वर्ड्स हैं, स्मॉल वर्ड्स विद सिंगल कॉन्सोनेंट एट द एंड, है ना. जो स्मॉल वर्ड्स होते हैं, फॉर एग्जाम्पल बिग. बिग की स्पेलिंग बहुत छोटी है, थ्री लेटर्स से बनी है. सो बिग है, थिन है, है ना, फैट है, ये सब स्मॉल वर्ड्स हैं, स्मॉल स्पेलिंग वाले वर्ड्स हैं और जिनके सबके लास्ट में क्या है, कॉन्सोनेंट है. तो इनकी कंपेरेटिव डिग्री फॉर्म करने के लिए हम जो लास्ट वाला कॉन्सोनेंट उसको डबल करके ईआर ऐड करेंगे एंड सुपरलेटिव डिग्री फॉर्म करने के लिए कॉन्सोनेंट को डबल करके ईएसटी ऐड करेंगे. दिस इज रूल नंबर 5 कि स्मॉल वर्ड्स जिनकी स्पेलिंग में 3 या 4 लेटर्स हैं और एट द एंड जिसमें बेटा कॉन्सोनेंट है तो कंपेरेटिव डिग्री फॉर्म करने के लिए हम कॉन्सोनेंट को डबल करेंगे और ईआर ऐड करेंगे एंड सुपरलेटिव डिग्री फॉर्म करने के लिए हम कॉन्सोनेंट को डबल करके ईएसटी ऐड करेंगे. सेम ही थिन में भी होगा, कॉन्सोनेंट को डबल किया, ईयर किया थिनर, ये क्या हो गई इसकी कंपेरेटिव डिग्री. सुपरलेटिव डिग्री के लिए कॉन्सोनेंट को डबल किया, ईएसटी ऐड किया, ये हो गई इसकी सुपरलेटिव डिग्री. सेम फैट में कॉन्सोनेंट को टी को डबल किया, फैटर, सुपरलेटिव डिग्री फॉर्म करने के लिए कॉन्सोनेंट को डबल किया फैटर. फाइन. तो ये 5 रूल्स हमने लास्ट वीडियो में किए थे. अब नाउ आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन द 6th रूल. बुक के हिसाब से आपका 5th रूल है, बट जो मैंने समझाया उसके हिसाब से आपका ये 6th रूल है. And that is rule number E. Big words use more and most. Now, let's draw the table, children. Positive, comparative, and super late. Fine, ये 3 degree है, है ना. और रूल के हिसाब से बेटा जो बिग वर्ड्स हैं उनमें हम कंपेरेटिव डिग्री फॉर्म करने के लिए आगे हम मोर लगाते हैं एंड सुपरलेटिव डिग्री फॉर्म करने के लिए हम उनके आगे बेटा मोस्ट लगाते हैं. नाउ व्हाट यू मीन बाय बिग वर्ड्स. बेटा जो 17th एडजेक्टिव है ये है ऑनेस्ट.
यहाँ पे बेटा बिग वर्ड्स का मतलब है बड़े स्पेलिंग वाले वर्ड्स, बड़े स्पेलिंग वाले वर्ड्स जिनमें मोर देन टू सिलेबल्स है. एंड नाउ द इजिएस्ट वे टू फाइंड अ सिलेबल इन द वर्ड इज यू जस्ट पुट योर पाम इन फ्रंट ऑफ योर माउथ. आप जो अपना पाम है अपने माउथ के सामने रखिए, थोड़ा सा गैप रखिए और जोर से जो भी वर्ड है उसको जोर से बोलिए. एंड जितनी बार आपके हाथ पे हॉट पफ ऑफ एयर फील होगा दैट मीन्स द वर्ड हैज गॉट दोज मेनी सिलेबल्स. फाइन, नाउ लेट्स टेक द वर्ड ऑनेस्ट, है ना. अब हमको ऑनेस्ट में बिग वर्ड है कैसे पता. एक तो बिग वर्ड का पहला मतलब है कि बड़ी स्पेलिंग वाला वर्ड, क्योंकि बड़ी स्पेलिंग वाले वर्ड्स में बेटा मोर देन टू सिलेबल्स होते हैं. नाउ द फर्स्ट वर्ड इज ऑनेस्ट. अब आपको अपना जो पाम है, अपनी जो हथेली है, अपने मुंह के सामने रखना है एंड जोर से आपको बोलना है ऑनेस्ट, ऑनेस्ट. तो आपके जब भी पाम में मोर देन टू टाइम्स हॉट पफ ऑफ एयर फील होगा तो आपको इमीडिएटली पता लग जाना है कि इसमें दो से ज्यादा सिलेबल्स. अगर दो बार हॉट पफ ऑफ एयर फील हुआ दैट मीन्स टू सिलेबल्स, तीन बार हॉट पफ ऑफ एयर फील हुआ दैट मीन्स थ्री सिलेबल्स. तो जिसमें भी मोर देन टू सिलेबल्स है वो बिग वर्ड्स है. और उनकी कंपेरेटिव एंड सुपरलेटिव डिग्री बनाने के लिए हम क्या करेंगे बेटा, उस वर्ड के आगे कंपेरेटिव डिग्री फॉर्म करने के लिए वी राइट इट मोर ऑनेस्ट एंड सुपरलेटिव डिग्री फॉर्म करने के लिए हम लिखेंगे मोस्ट ऑनेस्ट. ये आपको याद रखना है. Big words means big spelling words which have got more than two syllables. And the easiest way to find that how many syllables are there in a word, आप क्या करोगे? अपना जो palm है, this palm should be in front of your mouth and then you need to speak the word loudly. And the number of puff of hot puff of air you feel on the palm will decide the number of syllables in the word. And if they are more than two syllables, इमीडिएटली आपको क्लिक करना चाहिए कि अरे इसमें तो मोर देन टू सिलेबल्स है, इसमें मोर लगेगा कंपेरेटिव डिग्री में एंड सुपरलेटिव डिग्री में मोस्ट लिखेगा, है ना. सो ये आपको याद रखना है कि जो बिग स्पेलिंग वाले वर्ड्स हैं विच हैव गॉट मोर देन टू सिलेबल्स इन देम, उनकी कंपेरेटिव डिग्री फॉर्म करने के लिए हम MORE वर्ड के पहले मतलब हम लिखेंगे एंड सुपरलेटिव डिग्री फॉर्म करने के लिए वर्ड के आगे हम क्या लिखेंगे MOST मोस्ट. तो ऑनेस्ट का क्या हो गया, मोर ऑनेस्ट एंड मोस्ट ऑनेस्ट. ऑनेस्ट अ बिग स्पेलिंग वर्ड विच इज गॉट मोर देन टू सिलेबल्स, इसकी कंपेरेटिव डिग्री क्या हो गई बेटा मोर ऑनेस्ट एंड सुपरलेटिव डिग्री क्या हो गई मोस्ट ऑनेस्ट. नाउ द 18th वर्ड इज ब्यूटिफुल. नाउ know the number of syllables, what will you do? First of all, beautiful, एक big spelling, big word है, बहुत ज़्यादा alphabets है इसमें. Plus, beautiful has got more than two syllables. तो syllables के लिए पता करने के लिए हम क्या करेंगे? We'll place the palm in front of the mouth and speak loudly. Beautiful. So, I hope सबको more than two bar hot puff of air feel हुआ. दो से ज़्यादा हॉट पफ ऑफ एयर आपने हैंड पे फील किया दैट मीन्स कि दिस हैज गॉट मोर देन टू सिलेबल्स, है ना. तो हम क्या इसकी कंपेरेटिव डिग्री क्या हो जाएगी, बस ये वर्ड एज इट इज लिखना है, उसके आगे हमको क्या लगा देना है मोर. तो ब्यूटिफुल की कंपेरेटिव डिग्री क्या हो जाएगी मोर ब्यूटीफुल. और ब्यूटीफुल की सुपरलेटिव डिग्री क्या हो जाएगी, बस उसके आगे हमको मोस्ट लगा देना है मोस्ट ब्यूटीफुल. ब्यूटीफुल, मोर ब्यूटीफुल, मोस्ट ब्यूटीफुल. फाइन, तो बिग स्पेलिंग वर्ड्स विच हैव गॉट मोर देन टू सिलेबल्स उनकी कंपेरेटिव डिग्री कैसे फॉर्म होती है बेटा, बाय एडिंग मोर बिफोर द वर्ड. And superlative degree कैसे form होती है by adding most before the word. Then the 19th word is difficult. 19th word क्या बेटा आपका difficult. Difficult again a big spelling word, है ना. इसमें ज्यादा letters से word बना है and
सबसे पहले हम क्या करेंगे सिलेबस पता करने के लिए अपना पाम है विल प्लेस इट इन फ्रंट ऑफ द माउथ एंड देन वी स्पीक द वर्ड लाउडली. तो जितनी बार भी हॉट कफ ऑफ एयर हमारे पाम पे फील होगा दैट मीन्स उस वर्ड में उतने सिलेबस हैं. सो स्पीक लाउडली डिफिकल्ट एंड खुद को पता लग जाएगा कि कितनी बार हॉट कफ ऑफ एयर हुआ मोर देन 2 बार फील हुआ है. सो इसकी कंपेरेटिव डिग्री क्या हो जाएगी बेटा मोर डिफिकल्ट एंड सुपरलेटिव डिग्री क्या हो जाएगी मोस्ट डिफिकल्ट. फाइन सो रूल नंबर 6 क्या कहता है बेटा कि जो बिग स्पेलिंग वर्ड्स है विच हैव गॉट मोर देन 2 सिलेबल्स उनकी हम कंपेरेटिव और सुपरलेटिव डिग्री कैसे फॉर्म करेंगे उसके कंपेरेटिव डिग्री में वही सेम वर्ड के आगे मोर लगाना है एंड सुपरलेटिव डिग्री में वही सेम वर्ड के आगे मोस्ट लगाना है. देन द 20th वर्ड इज यूजफुल. अब यूजफुल की कंपेरेटिव डिग्री क्या है बेटा मोर यूजफुल बिग स्पेलिंग वर्ड है विच इज गॉट मोर देन 2 सिलेबल्स सो मोर यूजफुल एंड सुपरलेटिव डिग्री क्या हो जाएगी बेटा मोस्ट यूजफुल. फाइन सो रूल नंबर 6 इज कि जो बिग वर्ड्स है बिग वर्ड्स जिनमें बहुत सारे लेटर्स है बिग स्पेलिंग ज्यादा बड़ी स्पेलिंग वाला जो वर्ड है उसमें जिसमें 2 से ज्यादा सिलेबल्स हैं उनकी कंपेरेटिव एंड सुपरलेटिव डिग्री हम कैसे फॉर्म करेंगे कंपेरेटिव डिग्री फॉर्म करने के लिए वर्ड के आगे हमने मोर लगाया एंड सुपरलेटिव डिग्री में हमने वर्ड के आगे मोस्ट लगाया. फाइन आई होप अभी ये सबको समझ में आ गया होगा. ऑनेस्ट मोर मोस्ट ऑनेस्ट एंड चिल्ड्रन रिमेंबर ऑनेस्ट इसको हॉनेस्ट नहीं बोलते हैं ऑनेस्ट में एच साइलेंट होता है यू नीड टू कीप दिस इन माइंड. सो एच ओ एन ई एस टी इज ऑनेस्ट मोर ऑनेस्ट मोस्ट ऑनेस्ट. देन ब्यूटिफुल मोर ब्यूटिफुल मोस्ट ब्यूटिफुल. देन डिफिकल्ट मोर डिफिकल्ट मोस्ट डिफिकल्ट. यूजफुल मोर यूजफुल मोस्ट यूजफुल. फाइन बेटा ये तो बुक के थे अभी इसी रूल को मैं आपको कुछ और एग्जाम्पल्स के साथ समझाऊंगी सो दैट आपको सिलेबल्स का और बड़ी स्पेलिंग का जो कंसेप्ट है वो एकदम क्लियर हो जाए. दिस यू डोंट हैव टू राइट यू सिंपली हैव टू अंडरस्टैंड. नाउ लेट्स टेक द वर्ड वंडरफुल. हमने एडजेक्टिव कौन सा लिया बेटा वंडरफुल है ना. अब वंडरफुल इज अ बिग वर्ड इसमें बहुत सारे लेटर्स से मिला के ये वर्ड बना बिग स्पेलिंग वर्ड है वंडरफुल है ना. और आप देखोगे इसमें आपको कितने बार हॉट पफ ऑफ एयर फील हुआ है ना. जिस भी एडजेक्टिव में आपको मोर देन 2 टाइम्स हॉट पफ ऑफ एयर फील होगा दैट मीन्स कि उसमें 2 से ज्यादा सिलेबल्स हैं. और ऐसे एडजेक्टिव्स की कंपेरेटिव डिग्री हम कैसे फॉर्म करते हैं By adding more before the word. So, ये हो जाएगा more wonderful. And superlative degree कैसे form करेंगे बेटा? Most wonderful. More wonderful and most wonderful. Then, the next example is Intelligent. भी एक big word है बहुत सारे letters से बना है which has got more than 2 syllables. तो intelligent की comparative degree क्या है बेटा More intelligent and superlative degree is most intelligent. So All the big words which have got more than 2 syllables will be comparative and superlative degree कैसे form होती है बेटा by adding more and most before the word. Now
The next word is forgetful. Forgetful is the next positive degree, and forgetful is also a big spelling word which has got more than two syllables. Iski comparative degree kya ho jayegi beta? More forgetful and most forgetful. Beta jitne bhi words adjectives jinke last mein ful laga hai wo sab big spelling words hai. Fine. उनके आगे कंपैरेटिव डिग्री फॉर्म करने के लिए आपको मोर लगाना है एंड सुपरलेटिव डिग्री फॉर्म करने के लिए आपको क्या लगाना है मोस्ट. सो वंडरफुल मोर वंडरफुल कंपैरेटिव डिग्री एंड मोस्ट वंडरफुल इज द सुपरलेटिव डिग्री. देन इंटेलिजेंट द कंपैरेटिव डिग्री इज मोर इंटेलिजेंट एंड द सुपरलेटिव डिग्री इज मोस्ट इंटेलिजेंट. देन पॉकेटफुल the comparative degree is more forgetful and the superlative degree is most forgetful. So I hope beta. Now the rule which says that big words which have got more letters in it and which have got more than two syllables unki comparative degree and superlative degree kaise form hoti hai by adding more and most before the words. Now let's look at the last rule, and that is given on page number 68. Please turn your pages, children. Turn to page 68, and the rule says the last rule hai. Now let's see what does this rule says. This rule says that rule number F, some words don't follow any such rule. अब ये वाला बेटा जो F वाला रूल है, ये कहता है कि कुछ एडजेक्टिव के वर्ड्स ऐसे हैं जो कोई रूल फॉलो नहीं करते. जैसे मैक्सिमम एडजेक्टिव्स के एंड में ER लगाते हैं तो कंपैरेटिव डिग्री बन जाती है, EST लगाते हैं तो सुपरलेटिव डिग्री बन जाती है ना. R ऐड करेंगे या ST ऐड करेंगे तो कंपैरेटिव या सुपरलेटिव डिग्री बन जाएगी. ER ऐड करेंगे या EST ऐड करेंगे तो सुपरलेटिव डिग्री बन जाएगी. बट ये रूल कहता है कि कुछ एडजेक्टिव्स कोई भी रूल फॉलो नहीं करते, है ना. फॉर एग्जाम्पल लेट्स टेक द वर्ड गुड. अब आप सोच रहे होंगे कि गुड का गुडर और गुडेस्ट हो जाता है. नो, गुड का जो कंपैरेटिव डिग्री है दैट इज बेटर. अब ये तो कोई रूल ही नहीं है. गुड इज एन एंटायरली डिफरेंट वर्ड एंड इसकी जो कंपैरेटिव डिग्री है एकदम डिफरेंट बनी. तो गुड की कंपैरेटिव डिग्री क्या है? बेटर. कभी भी बेटा, जनरली बच्चे जब टीचर्स देते हैं एग्जाम में आता है कि राइट द कंपैरेटिव डिग्री एंड सुपरलेटिव डिग्री ऑफ गुड, तो बच्चे लिख देते हैं गुडर एंड गुडेस्ट, विच इज एंटायरली रॉन्ग, है ना, जो बिल्कुल गलत है ना. सो गुड की जो कंपैरेटिव डिग्री है बेटर एंड द सुपरलेटिव डिग्री इज बेस्ट. एंड ये कुछ वर्ड्स हैं जो कोई रूल फॉलो नहीं करते हैं, है ना. बेटर और बेस्ट एकदम एंटायरली डिफरेंट वर्ड्स हैं. यहाँ हमने कहीं पे गुड में ER ऐड नहीं किया ना, सुपरलेटिव में EST ऐड किया. बेटर एक डिफरेंट वर्ड है और बेस्ट एक डिफरेंट वर्ड है ना. तो गुड की जो कंपैरेटिव डिग्री क्या है? बेटर. एंड सुपरलेटिव डिग्री बेस्ट. हमने कोई भी रूल फॉलो नहीं किया. नाउ द नेक्स्ट वर्ड इज बैड, B-A-D, bad, है ना. अब कई बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि छोटी स्पेलिंग वाला वर्ड है, इसको बैडर कर दो और बैडेस्ट कर दो. नो, ये भी कोई रूल फॉलो नहीं करता है. बैड की जो बेटा कंपैरेटिव डिग्री है वो वर्स है, WORSE, वर्स. एंड जो सुपरलेटिव डिग्री है दैट इज वर्स्ट, WORST, वर्स्ट. फाइन. तो
कुछ एडजेक्टिव्स ऐसे हैं जो कोई रूल फॉलो नहीं करते, उनकी जो कंपैरेटिव एंड सुपरलेटिव डिग्रीज हैं वो एकदम डिफरेंट है. तो ये आपको याद रखने वो वर्ड्स. देन नेक्स्ट है वर्ड है आपका लिटिल. अब लिटिल की कंपैरेटिव डिग्री क्या है बेटा? लिटिल की कंपैरेटिव डिग्री है लेस. देखो एकदम डिफरेंट वर्ड है, कोई भी रूल फॉलो नहीं कर रहा है. सो यू ऑल नीड टू लर्न दीज वर्ड्स. ये जो है जो कुछ एडजेक्टिव्स जो कोई रूल फॉलो नहीं करते, इनकी आपको कंपैरेटिव एंड सुपरलेटिव डिग्रीज बाय हार्ट लर्न करनी होगी, तभी आप ये कर पाओगे. लिटिल की कंपैरेटिव डिग्री लेस है एंड सुपरलेटिव डिग्री क्या है? लीस्ट. लिटिल, लेस, लीस्ट. देन the next, the last word of this rule is much oblique many. मतलब much के लिए भी वही comparative degree आएगी और many के लिए भी वही superlative degree आएगी. अब बेटा सबसे पहले तो basic difference समझो much और many का. much जो है हम uncountable nouns के लिए use करते हैं, है ना, वो चीजें जिनको हम count नहीं कर सकते. और मेनी किन के लिए हम यूज करते हैं? वी यूज विद काउंटेबल नाउंस, जिन चीजों को हम काउंट कर सकते हैं, है ना. जो काउंट करने वाले नंबर्स वाले जो वर्ड्स हैं नाउंस हैं उनके लिए मेनी यूज करेंगे, और जो अनकाउंटेबल चीजें हैं उनके लिए हम क्या यूज करेंगे? मच. और दोनों की मतलब काउंटेबल और अनकाउंटेबल नाउंस के लिए मच और मेनी के लिए हम हमेशा जो इनकी कंपेरेटिव एंड सुपरलेटिव डिग्री है वो हम क्या बेटा? सेम ही है. मच की और मेनी की है मोर. अगर सिर्फ मच भी लिखा है तो मच की आप कंपेरेटिव डिग्री क्या लिखोगे? मोर. और इनकी जो सुपरलेटिव डिग्री है दैट इज मोस्ट, है ना. और ये आपको बेसिक डिफरेंस क्या है मच और मेनी में बेटा? मच हम अनकाउंटेबल नाउंस के साथ यूज करते हैं और मेनी हम काउंटेबल नाउंस के साथ यूज करते हैं. फाइन, ये आपको याद रखना है, नहीं तो बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, है ना. काउंटेबल नाउंस सबको पता है कि जो जिनको हम काउंट कर सकते हैं, अनकाउंटेबल जिनको हम काउंट नहीं कर सकते. तो जैसे अनकाउंटेबल चीजें हैं जैसे लिक्विड्स है, शुगर है, राइस है, इनके संग हम मच यूज करेंगे, है ना. और जो काउंटेबल नाउंस हैं जो भी काउंटेबल है, चॉकलेट्स हैं, टॉफीज हैं, जो काउंटेबल हैं उनके साथ आप क्या यूज करोगे? मेनी. और दोनों में से किसी के लिए भी आप जो कंपेरेटिव डिग्री है वो मोर हम यूज करते हैं एंड सुपरलेटिव डिग्री हम क्या यूज करते हैं बेटा? मोस्ट. फाइन, तो बेटा ये तो आपके वो एग्जांपल्स थे जो कोई भी रूल फॉलो नहीं करते हैं. फाइन, अब बेटा इसके मैं कुछ और एग्जांपल बताती हूँ. एक है फार, है ना. एक जो वर्ड है वो है फार, और फार के लिए आप फादर फर्दर दोनों कंपेरेटिव डिग्री में यूज कर सकते हैं, सुपरलेटिव डिग्री में. हाँ, फार्देस्ट एंड फर्देस्ट, है ना, ये भी आपको याद कर सकते हो. फिर एक ओल्ड है, एक तो ओल्ड old का ओल्डर ओल्डेस्ट, और ओल्ड के लिए हम एल्डर और एल्डेस्ट भी यूज करते हैं. फाइन, सो आई होप बेटा ये जो 6 रूल्स हैं सबको अभी अच्छे से समझ में आ गए होंगे. And now children, you need to learn these rules, है ना? Let's revise बेटा, हम एक बार और ये सारे rules revise कर लेते हैं, है ना? अगर आप ये rules learn कर लोगे अच्छी तरह से तो फिर आपको degrees of comparison में कोई problem नहीं आएगी. First rule क्या कहता है कि जो maximum words है बेटा उनकी comparative degree कैसे form होती है? उनके end में er लगाते हैं, and superlative degree form करने के लिए उनके end में हम est लगाते हैं. देन रूल नंबर सेकंड सेज एडजेक्टिव्स जिनके लास्ट में ई आता है उनकी हम कंपेरेटिव डिग्री कैसे फॉर्म करते हैं? आर उसमें खाली एंड में लगाते हैं, सुपरलेटिव डिग्री फॉर्म करने के लिए उनके एंड में हम एस टी लगाते हैं. देन रूल नंबर 3 सेज
कि जो एडजेक्टिव जिनके लास्ट में y आता है, y से पहले कॉन्सनेंट आता है, उनकी जो कंपेरेटिव डिग्री है वो फॉर्म करने के लिए हम y को किससे रिप्लेस करते हैं, ier से. अनसुपरलेटिव डिग्री फॉर्म करने के लिए हम y को किससे रिप्लेस करते हैं, ist से. देन रूल नंबर 5 विच इज नॉट गिवन इन दिस बुक बट आई हैव एक्सप्लेन्ड यू दैट इज कि वो एडजेक्टिव्स जिनके लास्ट में y आता है बट y से पहले अगर वावल है तो उसकी जो कंपेरेटिव डिग्री है उसको हम फॉर्म करते हैं er ऐड करके. बस उसी y के आगे er लगाना है ना. अनसुपरलेटिव डिग्री कैसे फॉर्म करते हैं, y के आगे est लगा के. देन रूल नंबर 5 सेज कि जो स्मॉल वर्ड्स हैं और जिनके लास्ट स्मॉल स्पेलिंग वाले वर्ड्स हैं और जिनके लास्ट में कॉन्सनेंट आता है तो उसकी कंपेरेटिव डिग्री फॉर्म करते हैं, कॉन्सनेंट को डबल करके er लगाते हैं. अनसुपरलेटिव डिग्री कैसे फॉर्म करते हैं, लास्ट में जो कॉन्सनेंट है उसको डबल करके est लगाते हैं. फिर रूल नंबर 6 सेज कि जो बिग वर्ड्स हैं, बिग स्पेलिंग वर्ड्स विच हैव गॉट मोर देन 2 सिलेबल्स, उनकी कंपेरेटिव डिग्री फॉर्म करते हैं, उन वर्ड्स के आगे मोर लगाते हैं. अनसुपरलेटिव डिग्री कैसे फॉर्म करते हैं, उन वर्ड्स के आगे मोस्ट लगाते हैं. देन द लास्ट रूल इज that some words don't follow any such rule and the examples are good ki comparative degree better, superlative degree best, good, better, best, then bad, positive degree, comparative degree is worst and superlative degree is worst. So bad, worse, worst. Then the 23rd word is little, positive degree, little ki jo comparative degree hai that is less and superlative degree is least. So little, less, least. Then the positive degree much, much ki comparative degree hai more and superlative degree is most. Many, many, positive degree used with countable nouns or iski jo comparative degree that is more and superlative degree is most. So children, please learn these rules so that you can easily understand the degrees of comparison. That's all for today. Thank you, students. Have a good day ahead.